Today I will be telling you about the plane table surveying. So in the previous class I have already about whatever I have told you about plane table surveying, what is plane table and what are the instruments that we use in the plane table. Okay, so I will just play a short video that I found on YouTube so that you will be able to know the various methods that are used in plane table surveying. So normally if I tell you about plane table surveying, the various methods that we use are the first one we have in plane table surveying. First one is radiation. So in radiation, the objects are to be defined from a single station. Okay, so by using the previous main station, we just locate the objects from a single station and we plot it on the sheet on the by using the plane table. The second one is the intersection method. So intersection method, this method is very much usable for finding out the intersection of the points or the points which are not accessible or inaccessible. Okay. The third method that we use is traversing method. So by traversing, you can say that is from a single point. We just use the traversing method and we keep on moving the on the, from one point to another point and the next point and the next point. So from using these traversing methods, we just connect the travel stations. The fourth method that we use is resection method. So resection method is used when we have to establish a new station at a place in order to locate missing details. So somewhere the details are not properly mentioned by using the plane tabling. So whenever the details are missed out on the site, so we just use this method by getting the all points. And in resection, we have a 2-point problem and 3-point problem. So we will talk about these two problems in the next lecture. So I will just play a video on YouTube so that you can be able to see what is look like and how it is being done. And whenever the lab is coming out to be next week, so we will also do some practical also. But it is not possible to do on inside now. So that you can able to see that how it is being done on site. Okay, so I'll just play a video. अब हम बात करेंगे प्लेन टेबल के प्रिंसिपल के बारे में, जो कि है पैरेललिज्म, यानी कि जो हम लाइन ड्रॉ करते हैं पेपर के ऊपर ऑब्जेक्ट से लेकर स्टेशन तक, वो पैरेलल होता है हमारा लाइन जो ग्राउंड पे है ऑब्जेक्ट से लेकर स्टेशन तक। जो रिलेटिव पोजीशन है ऑब्जेक्ट का, वो हम ग्राफिकली रिप्रेजेंट करते हैं पेपर के ऊपर। तो ये हमारा सिंपल प्रिंसिपल ऑफ प्लेन टेबल सर्वे है। एक्सेसरीज जो प्लेन टेबल में इस्तेमाल की जाती है वो है प्लेन टेबल, एरीडेड, कंपास, स्पिरिट लेवल, यू फोर्क और प्लम बॉब। ओरिएंटेशन के बारे में अगर मैं बात करूं तो ओरिएंटेशन मतलब ये कि अगर मेरा स्टेशन पॉइंट ए पे मैंने प्लेन टेबल सेट किया है और मेरे पास और दो स्टेशन है बी और सी, जब मैं बी और सी पे सेट करूंगा तो मेरा प्लेन टेबल जो है वो पैरेलल होना चाहिए स्टार्टिंग पॉइंट ए से। यानी कि अगर ए पे मेरा नॉर्थ डायरेक्शन में टेबल सेट है तो बी और सी पे भी नॉर्थ डायरेक्शन में ही सेट होना चाहिए। प्रोसीजर ऑफ सेटिंग अप ए प्लेन टेबल ओवर ए स्टेशन, यानी कि प्लेन टेबल को स्टेशन पे कैसे फिक्स करना है, इस चीज का तरीका मैं बताने जा रहा हूँ। आपको पहले करना यह है कि प्लेन टेबल को ट्राइपॉड स्टैंड से फिक्स करना है। ट्राइपॉड स्टैंड में एक विंग नट होता है, उसको प्लेन टेबल से ज्वाइंट करना है, स्क्रू टाइट कर देना है उसका। उसके बाद आप ट्राइपॉड स्टैंड का तीनों पैर को इक्वली बाहर की तरफ खोलेंगे और दो लेग को फिक्स कर देंगे, और जो थर्ड लेग होगा वो थर्ड लेग से आप एडजस्टमेंट करेंगे। तो उसके बाद हम टेबल को लेवल करेंगे, स्पिरिट लेवल लेंगे और डिफरेंट कॉर्नर पे, यानी कि चारों कोने पे स्पिरिट लेवल को रखेंगे और हम टेबल को लेवल कर देंगे। उसके बाद हम सेंटरिंग करेंगे टेबल का,
यू फोर्क और प्लम पॉक को लेके हम जो पेपर के ऊपर सेंटर पॉइंट है वो हम मार्क करेंगे ग्राउंड के ऊपर एज ए सेंटर पॉइंट। फिर उसके बाद हम मार्किंग ऑफ नॉर्थ लाइन, हम कंपास लेंगे और पेपर के ऊपर रखेंगे, फिर उसके बाद हम कंपास को रोटेट करेंगे जब तक हमारा नॉर्थ पता नहीं चल जाता। जब नॉर्थ पता चल जाएगा तो कंपास से ही हम एक लाइन खींचेंगे और एरो बना के नॉर्थ रिप्रेजेंट कर देंगे। फिर उसके बाद हम करेंगे ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन हम तभी करते हैं जब टेबल को दो चार स्टेशन पर अगर शिफ्ट करना पड़े तब ओरिएंटेशन की जरूरत पड़ती है। अगर हम सिंगल स्टेशन से काम कर रहे हैं तो ओरिएंटेशन की जरूरत नहीं पड़ती है। प्रिंट टेबल सेटअप अब खत्म हो गया, अब बात करते हैं प्रिंट टेबल सर्वे के प्रोसीजर के बारे में। तो प्लेन टेबलिंग जो होते हैं वो चार तरीके के होते हैं, पहला रेडिएशन मेथड, इंटरसेक्शन मेथड, तीसरा ट्रैवर्सिंग मेथड और चौथा रिसेक्शन मेथड। रेडिएशन मेथड हम तब अडॉप्ट करते हैं जब सिंगल स्टेशन से हमारे सारे पॉइंट को प्लॉट करना हो। फॉर एग्जांपल हमारा पॉइंट पी एक सिंगल स्टेशन है, यहाँ पर हमने प्लेन टेबल को सेटअप कर दिया। इसके बाद हमारा पॉइंट ए बी जी डी है ग्राउंड के ऊपर, इसको हमको प्लॉट करना है पेपर के ऊपर। मेरा पी स्टेशन है, वहां से मुझे ऑब्जेक्ट ए बी सी डी विजिबल है। प्लेन टेबल को मैं पॉइंट पी के ऊपर सेट करूंगा और एक शीट को, पेपर शीट को टेबल के ऊपर फिक्स करूंगा। फिर बाद में टेबल को मैं लेवलिंग और सेंटरिंग करूंगा। फिर उसके बाद पॉइंट पी जो है उसको मैं ग्राफिकली रिप्रेजेंट करूंगा पेपर के ऊपर एज ए स्टेशन पी। फिर मैं टॉप राइट कॉर्नर पे कंपास लेके नॉर्थ मार्क करूंगा किधर पड़ता है नॉर्थ मेरा। फिर मैं एलिडेट लूंगा पॉइंट पी से, रेंज करूंगा ऑब्जेक्ट ए बी सी डी को। मेरा एलिडेट कुछ दिखने में ऐसा होता है, एक तरफ होता है राइट वेन, दूसरी तरफ होता है ऑब्जेक्ट वेन। ऑब्जेक्ट वेन में एक हॉर्स हेयर होता है, फिर वो हॉर्स हेयर से मुझे बाइसेक्ट करना है मेरे पॉइंट को, यानी कि मेरा पॉइंट ए जहां पर भी है वहां पर मेरा दोस्त रेंजिंग रॉड लेके खड़ा होगा, उसको मैं बाइसेक्ट करूंगा। जैसे बाइसेक्ट हो जाएगा मैं एक रे ड्रॉ करूंगा पेपर के ऊपर। फिर उसके बाद मैं पॉइंट पी से लेकर पॉइंट ए तक, यानी कि स्टेशन पी से लेकर मेरा ऑब्जेक्ट ए है उसको मैं मेजर करूंगा। फिर मैं जो सूटेबल स्केल मैंने मान लो कंसीडर किया 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 1 मीटर ऑफ ग्राउंड, तो वैसे ही मैं 10 मीटर अगर मेरा पी ए है तो वैसे ही मैं 10 सेंटीमीटर पी ए पेपर के ऊपर ड्रॉ करूंगा। फिर यही प्रोसीजर मैं पी बी पी सी और पी डी के लिए अप्लाई करूंगा और मेरा रेडिएशन मेथड कंप्लीट हो जाएगा। प्लेन टेबल ट्रैवर्सिंग का सेकेंड मेथड है इंटरसेक्शन मेथड। इंटरसेक्शन मेथड में हम वो पॉइंट प्लॉट करते हैं जो हम पहुंच नहीं सकते। फॉर एग्जांपल मेरा पॉइंट पी है रिवर के उस तरफ और मेरा स्टेशन ए और बी रिवर के इस तरफ है, इसलिए हम ये मेथड को अडॉप्ट करेंगे पॉइंट पी को प्लॉट करने के लिए। मान लीजिए हमारा स्टेशन पॉइंट ए और बी है और बी जो है वो रिवर के उस साइड है। अब हमको पी को प्लॉट करना है पेपर के ऊपर रे ड्रॉ करते हुए ए और बी से रिफरेंस लेके। पहले हम प्लेन टेबल सेट करेंगे पॉइंट ए के ऊपर, लेवल करेंगे, सेंटर करेंगे, ओरिएंटेशन करेंगे और पेपर शीट को प्लेन टेबल के ऊपर हम फिक्स करेंगे। पॉइंट ए को यू फोर और प्लम पॉक को इस्तेमाल करते हुए हम स्टेशन ए को पेपर के ऊपर प्लॉट करेंगे एक्यूरेटली और टॉप राइट कॉर्नर पे हम नॉर्थ डायरेक्शन मार्क करेंगे। फिर बाद में एलिडेट जो टचिंग करेगा पॉइंट ए को और हम साइटिंग करेंगे पॉइंट पी को और एक रे ड्रॉ करेंगे ए पी। फिर उसके बाद हम ए से बी को रेंज करेंगे और एक रे ड्रॉ करेंगे ए बी और ए बी डिस्टेंस मेजर करेंगे, फिर सूटेबल स्केल लेंगे, फिर उसके बाद लाइन ए बी पेपर के ऊपर हम मार्क कर देंगे। टेबल को हम शिफ्ट करेंगे स्टेशन बी के ऊपर, लेवल करेंगे, सेंटरिंग करेंगे और ओरिएंटेशन करेंगे। ओरिएंटेशन करने के बाद जो हमने लाइन ए बी बनाई थी उसको ऊपर हम एलिडेट रखेंगे और बैक साइटिंग करेंगे और ओरिएंटेशन फिक्स कर देंगे और टॉप राइट कॉर्नर पे हम नॉर्थ भी मार्क करेंगे। उसके बाद पॉइंट बी रे पी को हम एलिडेट का इस्तेमाल करते हुए बाइसेक्ट करेंगे। फिर जैसे बाइसेक्ट करेंगे एक लंबी सी रे ड्रॉ करेंगे जो हमारी लाइन ए पी को इंटरसेक्ट करेगी। तो जाहिर सी बात है जो इंटरसेक्शन पॉइंट है वो मेरा पॉइंट पी प्लॉट हो जाएगा ऑटोमेटिकली बिना पी के पास पहुंचे हुए। तो ये था मेरा इंटरसेक्शन मेथड। तीसरा मेथड है मेरा ट्रैवर्सिंग मेथड। ट्रैवर्सिंग मेथड में हम जो ट्रैवर्स स्टेशन है उसको हम क्लोज करते हैं या ट्रैवर्स बनाते हैं। ये कुछ कुछ सिमिलर है कंपास ट्रैवर्स और थियोडोलाइट ट्रैवर्स जैसा, लेकिन हम प्लेन टेबल का इस्तेमाल करेंगे बाकी दो इंस्ट्रूमेंट के बजाय। प्रोसीजर कुछ ऐसा है, ए बी सी डी मेरा ट्रैवर्स स्टेशन है। पहले मैं टेबल को सेट करूंगा पॉइंट ए के ऊपर और प्लॉट करूंगा पॉइंट ए पेपर के ऊपर, सेंटरिंग लेवलिंग और ओरिएंटेशन करूंगा, नॉर्थ मार्क करूंगा टॉप राइट कॉर्नर पे। फिर उसके बाद एलिडेट का इस्तेमाल करते हुए मैं पॉइंट ए से पॉइंट बी यानी कि स्टेशन बी को मैं रेंज करूंगा। फिर जैसे रेंज हो जाएगा बाइसेक्ट हो जाएगा,
फिर ग्राउंड के ऊपर जो डिस्टेंस ए बी है उसको मेजर करूंगा, सुटेबल स्केल यूज करते हुए मैं लाइन ए बी ड्रॉ कर दूंगा। ये होने के बाद मैं टेबल उठा के शिफ्ट करूंगा स्टेशन बी के ऊपर, फिर स्टेशन बी पे मैं लेवलिंग सेंटरिंग ओरिएंटेशन करूंगा, स्टेशन बी को पेपर पे प्लॉट करूंगा पॉइंट बी, फिर बी को मैं बैक साइटिंग करूंगा ए से एलिडेट का इस्तेमाल करते हुए। जब बैक साइटिंग कम्प्लीट हो जाएगी तो मैं बी से सी को एलिडेट का इस्तेमाल करते हुए बाइसेक्ट करूंगा। बी और सी का मैं ग्राउंड डिस्टेंस जो है वो मेजर करूंगा, फिर सुटेबल स्केल का इस्तेमाल करते हुए मैं उसको पेपर पे लाइन ड्रॉ कर दूंगा। फिर वैसे ही मैं टेबल उठा के स्टेशन सी पे शिफ्ट करूंगा, सेम प्रोसीजर डी पे शिफ्ट करूंगा, सेम प्रोसीजर फिर वापस ए पे आऊंगा, तो मेरा कुछ क्लोजिंग एरर होगा, यानी कि जो मेरा पॉइंट ए है ना पॉइंट ए से मैच करेगा नहीं, कुछ डिस्टेंस बाकी रहेगा। इस डिस्टेंस को हम क्लोजिंग एरर कहते हैं, वो बॉडी रूल से सॉल्व होएगा। एरर सॉल्व होने के बाद ट्रैवर्स एरिया के अंदर जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो मार्क किया जाता है यूजिंग रेडिएशन मेथड और इंटरसेक्शन मेथड, जो कि मैं पहले समझा चुका हूँ आपको। तो ये इसके साथ ही मेरा ट्रैवर्सिंग मेथड खत्म होता है। चौथा और आखिरी तरीका है हमारा रिसेक्शन मेथड। ये सूटेबल है उस वक्त जब हमें नया स्टेशन पॉइंट स्टेब्लिश करना हो तब। तो प्रोसीजर कुछ इस तरह है, सपोज हमको एक रिक्वायर्ड स्टेशन प्लॉट करना है पी, हम दो पॉइंट कंसीडर करेंगे ग्राउंड के ऊपर ए बी, फिर डिस्टेंस ए बी को मेजर करेंगे और सूटेबल स्केल का इस्तेमाल करेंगे। फॉर एग्जाम्पल 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 1 मीटर ऑफ ग्राउंड, फिर हम लाइन ए बी को ड्रॉ करेंगे और उसको कहेंगे बेस लाइन, फिर हम टेबल को सेटअप करेंगे स्टेशन ए के ऊपर, लेवलिंग करेंगे सेंटरिंग करेंगे और ओरिएंटेशन करेंगे बाय बाइसेक्टिंग द रेंजिंग रॉड एट बी, यानी कि हम ए से बी को एलिडेट का इस्तेमाल करते हुए बाइसेक्ट करेंगे तो हमारा ओरिएंटेशन हो जाएगा। इसके बाद हम टेबल को क्लैंप कर देंगे, इसके बाद एलिडेट को टच करेंगे पॉइंट ए से, रेंजिंग रॉड जो पी पे रखा है उसको बाइसेक्ट करेंगे, एक लाइन ड्रॉ करेंगे और हम एक पॉइंट मार्क करेंगे पी वन एट ए डिस्टेंस, जो कि हम एस्टिमेटेड डिस्टेंस होगा हमारा आंखों से देख के हम अंदाजन पी वन मार्क करेंगे। फिर ए को उठा के हम स्टेशन पी के ऊपर शिफ्ट करेंगे सच दैट पी वन जो होगा हमारा एकदम स्टेशन पी के ऊपर होगा। इसके बाद हम बैक साइटिंग करेंगे रेंजिंग रॉड ए के ऊपर जो रखा है, तो हमारा ओरिएंटेशन भी हो जाएगा। फिर एलिडेट टचिंग पॉइंट बी हम रेंजिंग रॉड जो स्टेशन बी के ऊपर है उसको हम बाइसेक्ट करेंगे, फिर एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। फिर अब जो हमारा पॉइंट पी शीट के ऊपर मिलेगा वो हमारा एक्चुअल स्टेशन पी होगा, हम उसको ग्राउंड पे मार्क करेंगे यूजिंग यू फोर और प्लम पॉप। इसके साथ ही हमारा चौथा मेथड खत्म होता है। अब हम बात करेंगे प्लेन टेबल के एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में। पहला एडवांटेज ये कि बहुत ही रैपिड मेथड है सर्वेइंग का। दूसरा ये कि फील्ड बुक की हमें जरूरत पड़ती नहीं है, ना ही फील्ड बुक में कोई मिस्टेक होता है। तीसरा ये कि हमें इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्ट को देखने की जरूरत नहीं पड़ती। चौथा ये कि इरेगुलर ऑब्जेक्ट को भी हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं अपने पेपर के ऊपर। पांचवा ये कि ये मैग्नेटिक एरियाज में भी काम करता है, क्योंकि मैग्नेटिक एरर आने के चांस बिल्कुल भी नहीं है। और साथ ही साथ हम उस पॉइंट को भी प्लॉट कर सकते हैं जहां तक हम पहुंच भी नहीं सकते, जो कि इनएक्सेसिबल है। अब डिसएडवांटेज में पहला ये कि प्लेन टेबल जो है वो एक्यूरेट वर्क के लिए बिल्कुल भी सुटेबल नहीं है। दूसरा डिसएडवांटेज ये कि ये वेट क्लाइमेट रेनी सीजन विंडी वेदर में हम इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि पेपर जो है वो गीला हो सकता है, उड़ सकता है। तीसरा ये कि बहुत सारा इंस्ट्रूमेंट एक्सेसरीज होता है प्लेन टेबल करने के लिए, वो गुम होने का खतरा होता है। चौथा ये कि जो इंस्ट्रूमेंट है वो बहुत ही भारी होता है और डिफिकल्ट होता है कैरी करने के लिए,